जो पान का पत्ता है इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। आपका पेट फूल रहा है, डाइजेशन अच्छा नहीं होता, गैस आप आ रहे हैं, हर रोज़ खाना खाने के बाद 5 मिनट बाद इस तरह से पान के पत्ते को चबा चबा कर खा जाएँ, आपका डाइजेशन अच्छा हो जाएगा। अब यदि सर्दी खांसी जुकाम हो तो इन्हीं पान के पत्तों को पानी में डालकर उसकी भाप ले लें, तो उससे आपके सर्दी खांसी जुकाम जो आपकी छाती में बलगम जमा हुआ है वो बाहर निकल जाएगा। अब इसी पान के पत्ते को यदि हम तवे पर गरम कर कर अपने घुटनों पर लगाएं या जहाँ पर भी दर्द हो रहा है वहाँ लगाएं तो वहाँ का दर्द गायब हो जाएगा। और ऐसी और जानकारियों के लिए इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए। नमस्ते।